हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। अगर आपको खांसी हो गई है तो देखते हैं उसके घरेलू उपाय क्या हैं। 1 चम्मच शहद लेंगे, उसमें डालेंगे 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर। धीरे धीरे चाटेंगे मिलाकर उसको, तो आपको गले में खराश या जलन से रिलीफ मिलेगा। एक अदरक का टुकड़ा मोटा सा कद्दूकस कर लें, उसको डालें पानी में 1 कप और उबालें 5 मिनट तक। उसमें डालें आधा चम्मच शहद, गरम गरम पिएं चाय की तरह, तो आपको सूखी खांसी में रिलीफ मिलेगा। 5 से 6 लहसुन की कलियां उबलते पानी में डालें कद्दूकस करके, और सर पे टॉवल ढक के उसकी भाप लें, तो आपको छाती में जो जकड़न हो जाती है, कफ हो जाता है, उसको मेल्ट करने में सहायता मिलेगी। या 1 चम्मच अजवाइन उबलते पानी में डाल लें, उसकी भाप भी इसी तरह ले सकते हैं। 1 गिलास दूध, उसमें डालें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, और गरम गरम रात को पिएं, तो उससे रात की जो खांसी होती है, हमें खराश सी हो जाती है, नींद नहीं आती है, तो अगर ये पिएं आप तो उससे उसमें आपको रिलीफ मिलेगा।